तो हम आज कर रहे हैं सफारी का एक बहुत ही बड़ा इशू फिक्स, जो है कि चलती गाड़ी में गड्ढे आने पे गेट रैटल करते हैं या गेट आवाज़ करते हैं। तो उसका फिक्स बहुत ही सिंपल है, बहुत ही छोटा है। शायद 1 मिनट के अंदर, नहीं 1 मिनट के अंदर तो नहीं, 2 या 3 मिनट के अंदर आप सारे के सारे गेट्स कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना है, आराम से करने हैं। और उसके लिए हमें जो टूल चाहिए वो है हैमर। इसके अलावा और कुछ नहीं चाहिए। बाकी दिखाते हैं आपको करना कैसे है, लेकिन याद रहे ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना है हैमर के ऊपर। तो जैसे ही आप गेट खोलेंगे, आप इस नॉच को देखते हैं जिसके अंदर डोर लॉक होता है। आपको इसकी इस तरफ से इसे हिट करना है, लेकिन बस इतना सा ही हिट करना है कि 1 से 2 मिलीमीटर ही अंदर आए, ज़्यादा ना आए। क्योंकि ज़्यादा आएगा तो फिर गेट बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा, एक बार में बंद नहीं होगा और आपको उसे 3 या 4 बार ज़ोर ज़ोर से मार के बंद करना पड़ेगा। हो सके तो कोई थोड़ा बड़ा हथौड़ा जिसकी एक चोट ही काम कर जाए। छोटा हो तो 2-3 मार लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो मैंने पहले बोला है कि 1-2 मिलीमीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर वो गेट बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, आपकी गेट की रैटलिंग वाले इश्यूज़ सारे ख़त्म हो जाएंगे।